इसका 19 लाख का है। मैं वो 17 कह सकता हूँ, उतनी कौन सी नहीं। मैं अपने बिल निकाल के दिखा दूंगा। बाई चांस कभी असेंबल करते समय सामान चेंज कर दिए, बिल पर सीरियल नंबर। हेलो गाइस, आज हम जा रहे हैं नेहरू प्लेस इस भाई का गेमिंग पीसी लेने। भाई अगर किसी को नया पीसी बनवाना है तो वीडियो अंदर जरूर देखना, और वीडियो अगर पसंद आती है तो लाइक भी जरूर कर देना। तो भाई चलते हैं बस में। हाँ भाई बोल दे कुछ नशे हो रहे हैं भाई, 3 दिन हो रहे भाई, 4 पहुंच चुके हैं नेहरू प्लेस। 4 घंटे ट्रैवल करने के बाद गाइस इन्हें इग्नोर कर सकते हो आप। ये कौन सी गाड़ी है? गाइस आ चुके हैं हम नेहरू प्लेस गेमिंग पीसी लेने। गाइस आ चुके हैं मार्केट में, देख सकते हो गाइस बहुत सारी दुकानें। ऊपर है मेन गेमिंग मार्केट। पीसी बनवाने बहुत बजट है, 50,000 का बजट है हमारा। ओपन लैपटॉप अवेलेबल। लैपटॉप वाले भाई उसको ब्रेड पकौड़े खाए थे, याद है? स्टेशनरी की दुकान। नेहरू प्लेस मुड़ के भी मत जाना हम तो आगे। हम तो जब जानबूझ के आए हैंड स्पोर्ट गेम हम चल मैं तो यूज कर रहा हूँ। बाई चांस कभी असेंबल करते समय सामान चेंज कर दिए, बिल पर सीरियल नंबर है नहीं, कैसे पता पड़ेगा? असेंबल करने से पहले सीरियल नंबर डल जाए, बिल बन जाए, पेमेंट कर। चीजें चलती है, आधी नहीं चलती है। बहुत चीजें यहाँ पर, बहुत चीजें हम गुमराह करेंगे। रेट तो कोई भी दे। कौन सी कंपनी की लगाओगे? SSD है आपकी क्रूशियल की। क्रूशियल WD ले लो, स्पीड होगी। WD ले लो। स्पीड क्या होगी? इसकी होगी आपकी 2400 MB पर सेकेंड। 2400 तो बड़ी कम होगी यार। भाई बोलते रहो, बैठता रहेगा, कोई दिक्कत नहीं। डल हुई कर रहा था बार बार उस ये ले रहा है 48 हाँ, बहुत सुना है अग्नि वाला भी है। क्या अग्नि वाला भी वहाँ दुकान है। पता क्या करता है माधव को, यहाँ पे जो लोग वाग है ना, उनको पकड़ पकड़ के उनकी वीडियो बनाता है। उसकी दुकान से नहीं लिया हमने सामान, बस वो वीडियो बनाने के उसको एयरपोर्ट दे देगा। यहाँ से गाइस हमने खाना खाया है, चिली पटेटो ये बन रहे हैं अभी। भाई वो ऊपर पीसी ले रहे हैं तो देख के आना पड़ेगा क्या लिया है। फटाफट ये बना दे भैया, ऊपर जाएंगे फिर। ले सकते हो जिसपे ये स्टिकर की क्वालिटी घट रही है। है। किसने बना दिया? ओ भाई दिखाओ दिखाओ। कंसिस्टेंट की मंगा दिया। SSD है क्रूसल की ज़्यादा बढ़िया रहती है। क्रूसल का लाख गुना बढ़िया है भाई। लाख ना रेटिंग तो इसकी कम है। प्लेसमेंट में दिक्कत थोड़ी सी होती है ना भाई। भैया लेकिन अमेजोन पे तो क्रूसल की 2 लाख की रेटिंग है। मतलब 2 लाख बंदों ने मंगाया। कंसिस्टेंसी की 2.5-3 हज़ार कंसिस्टेंट की बिकती है ना भाई। मैं वो 17 कह सकता हूँ, उतनी कौन सी नहीं बिकती। मैं अपने बिल निकाल के दिखा दूंगा भाई। अरे 3500 होती है भाई, एनबी भी बनाती 3500 भाई, उससे कम में आती नहीं है। यही तो शायद उसमें लग रही है। नहीं उसमें दूसरी लगती भैया। पड़ा नहीं, पड़ा होता तो वही ये पन्नी का बूटा रहेगा जब नॉर्मल लगा देते हैं तो वैसे भाई। अंदर से तो बढ़िया। पागल है क्या? पन्नी उतार कर। लेकिन भैया पन्नी हीट नहीं हो जाती। नहीं इसमें नहीं। केबल मैनेजमेंट में कर देना भैया, मजा आ जाएगा। सेटअप को थोड़ा फास्ट कर देंगे। बस ये 3 आइटम डलेगी क्या इसमें? नहीं हो रहा है। और आ रहा पानी मंगा दो यार। और पेज, ब्रास के पेज। अरे भाई एक बार पानी दे दो यार, एक बार भाई कैसा है तू बता दे, खुश है कि नहीं है बता दे। मैं तो बहुत खुश रहता हूँ भाई। अरे पीसी के लिए खुश है कि नहीं है? हाँ पीसी के लिए खुश। जल रही है कि नहीं जल रही? 35,000 का बनवाया था तूने, 25,000 में बन गया। बिल्कुल भाई। क्या चल के मारा जा रहा हूँ।
क्या व्लॉगिंग चालू होगी? क्या इतनी देर से कहाँ थे तुम? जब तुमने रेट करवाया तब तो ना बोले। दिखा दिखा दिखा। वही प्याज से भाई, प्याज से। प्रोसेसर इसका 19 लाख का है। I'm the last one to die. तो भाई पीसी बन रहा है हमारा अंदर, और भाई सारी दुकानें बंद हो चुकी है। देख लो भाई, लाइन से सारी दुकानें बंद हो चुकी है। बस एक दुकान खुली है, ये वाली। ये रे गाइस वो बेरोजगार लोग जो नौकरी छोड़ के पीसी बनवाने आए हैं। नौकरी छोड़ के, नौकरी नहीं करता भाई, वो थोड़ी उसकी कहने कर रहा हूँ। यूट्यूबर है भाई, चैनल का नाम है इसका अमित अग्रवाल व्लॉग्स। क्या कह रहे, उसी पे तो देख रहे हैं भाई। भाई ये है अपना पीसी 70,000 का। कोई मुस्कुराएगा नहीं। भाई लाइट देख रहा 70,000 का था भाई, हमने कॉम्प्रोमाइज़ करवाए थे काफ़ी रेट, तो 25,000 में पड़ा है। 25 में पड़ा, 20 में पड़ा, 25 में पड़ा, 20 में 23,500 में पड़ा है भाई। 75,000 का पीसी। तो भाई सब जने, क्या नाम है भाई का, कपिल भाई से पीसी लेना। मेरे भाई सोनू भाई है। अरे मुझे तो कपिल सुनाई दिया ना। ये रो भाई, भाई दुकान का नंबर आ गया। कोई कमीशन वाला काम नहीं है। सोना I am the last one to die. रेट तो बाकी अराउंड हो ही जाएगा नीचे। तो गाइस पीसी ले चुके हैं गाइस हम। ये रहा अपना पीसी नया, और क्या घूम रहा। गाइस देख लो, पीसी ले चुके हैं नया 23,500 रुपये का। तो गाइस आज के व्लॉग के लिए बस इतना ही। लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर देना। बाय। चुके हैं भाई।